वालेकुम दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे टिकटॉक फेवरेट सॉन्ग जो किसी के अकाउंट में शो नहीं होता। किसी अकाउंट में शो होता होगा, ज़्यादातर ऐसे अकाउंट हैं जिसमें फेवरेट सॉन्ग जो है शो नहीं होता। तो आपको बिल्कुल दोस्तों टेंशन नहीं लेना। आप लोगों को करना क्या होगा, मैं जो सेटिंग अभी बताने वाला हूँ ये वीडियो आपको एंड तक देखेंगे, जो आपका मसला ये आराम से हल हो जाएगा। देखो हम जैसे फेवरेट पे क्लिक करते हैं तो यहाँ लिखा हुआ था नॉट फेवरेट येट, और नीचे लिखा हुआ है कि आप अप्लाई कर सकते हैं इसके लिए। तो दोस्तों हम बिना टाइम इसके वीडियो शुरू करते हैं। अगर आप मेरे चैनल में नए हो तो मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, शुक्रिया। अच्छा, अभी जो मैं आपको बता रहा हूँ आपको गौर से देखना है। देखो यहाँ तो कोई सॉन्ग जो आपने फेवरेट किया होगा यहाँ नहीं आ रहा। इसके लिए तुम्हें क्या करना होगा, बैक आना है, इसके बाद फिर बैक आना है और उसके बाद यहाँ प्रोफाइल में आना है। प्रोफाइल में आने के बाद यहाँ पे आपको निशान नज़र आ रहा है लाइक के साथ जो निशान है, इस पर आप जैसे क्लिक करोगे तो यहाँ पे साउंड भी लिखा हुआ आ रहा होगा जो आपने फेवरेट किया होगा। तो यहाँ इस पर हम साउंड पे क्लिक करेंगे, जो भी आपने साउंड फेवरेट किए होंगे वो सारे इस जगह में आके शो होंगे। तो आपको इसके लिए टेंशन नहीं लेना। आप यहाँ पे जैसे आओगे इस पर क्लिक करोगे तो जितने भी आपके साउंड होंगे सारे के सारे यहाँ शो होंगे। तो आपको बिल्कुल टेंशन नहीं लेना है। ये सेटिंग आसानी से आप यहाँ से अपना मसला हल कर सकते हैं। ये सेटिंग इस तरह जैसे मैंने अभी आपको बताया है। तो इसका एक और भी हल है, आप चाह रहे हैं कि वहाँ सेटिंग में मौजूद हो तो वहाँ भी होगा। जहाँ से आप वीडियो अपलोड करते हैं वहाँ फेवरेट लिखा है, आप चाहते हैं वहाँ से शो हो तो उसके लिए मैंने ऑलरेडी एक वीडियो बना के रखा है, आप मेरा वो वीडियो देख सकते हैं। तो ये थे मेरी वीडियो, दोस्तों अच्छी लगी तो प्लीज़ मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, शुक्रिया।